राधा दीदी ये लो कुरकुरा खा लो। ये कुरकुरा मैं तेरे लिए लाई थी कि तेरी सौतेली बहन के लिए लाई थी? आईना से तुमने इसको कुछ देने की कोशिश की तो तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगी। चल अंदर। जाता हूँ मैं तो मुझे तू जाने दे, क्यों परेशान अरे वाह कुरकुरा। मेरे जाने से। अरे मम्मी तो अंदर काम करी, काम करती ये कुरकुरा उठा के मैं अपनी दीदी को दे आती हूँ। तू मुड़ा है क्यों, हक न दीदी ये लो जल्दी जल्दी कुरकुरा खा लो, मम्मी अंदर काम कर रही हैं। हम ना रहे एक तेरी